सो हेलो गाइज, आज हम बात करने वाले हैं साउंड इफेक्ट्स की। अभी जो आपने क्लिप देखा, इसको देखकर आपको कैसा लगा? ऐसा, वाओ क्या मस्त बनाया है, या फिर ऐसा? वीडियो तो ठीक थी, लेकिन एक बात मेरे समझ में नहीं आई कि इसमें साउंड इफेक्ट क्यों लगाया गया था। तेरे समझ में आई क्या? वो तो मेरे समझ में नहीं आई, लेकिन वीडियो ही बड़ी ही तगड़ी थी। आपको चाहे कैसा भी लगा हो, लेकिन मुझे तो ऐसा ही लगा था। वीडियो तो ठीक थी, लेकिन एक बात मेरे समझ में नहीं आई कि इसमें साउंड इफेक्ट क्यों लगाया गया था। तो आज हम इन्हीं साउंड इफेक्ट्स को यूज करके देने जा रहे हैं अपना पहला स्पीच, जिसमें होगा स्टैंड अप कॉमेडी, इमोशनल स्टोरी एंड ड्रामा। तो देखते रहिए वीडियो को लास्ट तक। तो चलिए शुरू करते हैं। रुकिए रुकिए, वो एडिटर कुछ बोल तो लेने दे। तो कैसे हैं आप लोग? देखा मैं कितना फनी हूँ ना? क्या बोलती पब्लिक? कुछ ज़्यादा ही फनी हो गया हूँ मैं। बाय द हेल्प ऑफ माई एक्सलेंट एडिटर। तो एक दिन मैं रास्ते से जा रहा था। ओ एडिटर थम जा, तुझे ज्ञान नहीं है क्या, कहाँ लगाना चाहिए कहाँ नहीं लगाना चाहिए? तो मैं इस रास्ते से जा रहा था और अचानक रुक गया। और मैं वहाँ रुका और वहाँ पे एक नदी थी और उस नदी में से एक मछली बाहर निकली हुई थी और मैंने उस मछली को पकड़कर उस नदी में फेंक दिया। अरे सुनो तो, क्यों फेंक दिया? क्योंकि मछली जल की रानी है, जीवन उसका पानी है। हाथ लगाओ तो डर जाएगी, बाहर निकालो तो मर जाएगी, पानी में डालो तो तैर जाएगी, पानी में डालो तो तैर जाएगी। लेकिन अफसोस कि वो मछली तैर ना सकी, क्योंकि वो मर चुकी थी यार। कॉमन सेंस की बात है ये। तो एक बार की बात है, एक बाप था और उसका बेटा उससे जाकर उसके परेशान करने लगा। तो उसके बाप ने उसके मुंह पे एक बड़ी तेज से तमाचा मारा जो उसके कान पे लगा और वो बच्चा वहीं बेहोश हो गया। जब वो बाप अपने बेटे को ले गया हॉस्पिटल, तो हॉस्पिटल वाले ने कहा अगर आप 1 मिनट पहले इसे लाए होते तो ये बच्चा बच गया होता। उसके बाद बाप घर आया, दाह संस्कार करके रोया, बहुत ही रोया, और उसके बाद खुद का सुसाइड कर लिया। तो एक बार की बात है, दो बहुत अच्छे मित्र थे। एक मित्र ने एक मित्र से कह दिया कि यार तू अच्छा लड़का नहीं है। उसके बाद इन दोनों में बहस छिड़ गई। उसके बाद वो मारपीट करने लगे और उसके बाद किसी ने चुपके से पुलिस को फ़ोन कर दिया और पुलिस आई और उन दोनों को कैद करके लेकर चली गई और उन्हें जेल में डाल दिया। तो देखा आपने कैसे एक अच्छी सी दोस्ती सिर्फ एक नेगेटिव बात के खातिर जेल में चली गई और वो दोस्ती टूट गई। लेकिन इसे सीरियसली ना लें, यह सिर्फ ड्रामा है। तो आज के इस प्रोग्राम में आपने बहुत हंसा, इमोशनल भी हुए, ड्रामा भी सुना। और ये कुछ भी पॉसिबल नहीं हो पाता अगर हमारे एडिटर साहब नहीं होते। कि अगर वो नहीं होते तो कौन लगाता यार लाफिंग म्यूजिक, क्लैपिंग म्यूजिक, इमोशनल म्यूजिक? अरे ये नहीं लगेगा तो वीडियो अच्छा नहीं बनता यार, मज़ा नहीं आता यार। अरे कॉमन सेंस की बात है यार। तो स्पेशल थैंक्स टू माई एडिटर साहब एंड ऑल ऑफ यू। तो चलिए चलते हैं अपने सेटअप पे और आपसे बात करते हैं।
आपने प्रोग्राम के तो मज़े ले लिए, लेकिन मैं आपको एक मैजिक ट्रिक बताने जा रहा हूँ। मैजिक ट्रिक ये है कि जो इस वीडियो के नीचे जो लाइक का बटन है, अगर आप उसको दबाएंगे तो वो ग्रे से ब्लू हो जाएगा, और उसके बगल में नीचे जो लाल कलर का सब्सक्राइब बटन है, जब आप उसे दबाएंगे तो वो ग्रे कलर का हो जाएगा, और उसके बगल में एक घंटी का ऑप्शन आएगा। पे क्लिक करके आप ऑल सेलेक्ट कर लेंगे तो मेरे सारे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाएंगे। क्या विश्वास नहीं हो रहा? अरे करके देखिए, होगा। मैं वेट कर रहा हूँ। कर दिया? हुआ कि नहीं हुआ ना? अरे मैं कह रहा था ना हो जाएगा। तो मैं मिलूंगा आपसे एक नए वीडियो में। टिल देन टेक केयर, गुड बाय।